हेलो गाइस। और आज है लियो का फ्रूट डे, इसलिए मैंने लियो के लिए पपाया, बनाना और एप्पल कट किया है छोटा छोटा। और लियो, ओ माय गॉड, इसको खुशबू आ रही है अच्छी अच्छी वाली। नो नो नो, काम डाउन लियो। रुको रुको, अभी रुको, नहीं पहले रुको। अरे रुको बाबा, ये लो। ओहो लियो, कैसा लगे फ्रूट्स? अब तो देखेगा भी नहीं, है ना? अभी नहीं देखूंगा मैं।